चलेगा। चलते हैं, डायरेक्ट दिखाते जो भी अजान भी आएगा उधर ही। बरारी लैब 50 भेज दे रहा, घर पहुंच गया। तो गाइस आरएस को खड़ा करते हैं और सो गाइस वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग वीडियो। तो भाई जा रहे हैं आज बिननगर, जो कि गाड़ी का आपको बताया था पिछले ब्लॉग में हमने देखा होगा कि इसकी गाड़ी का इंजन आवाज कर रहा। तो चलते हैं, पहले तो उसका काम कराते हैं भाई, क्या ही प्रॉब्लम है, क्यों आ रही है। तो भाई काम कराएंगे फिर पता चलेगा। चलते हैं, डायरेक्ट दिखाते जो भी सीजन रहता है रास्ता थोड़ा बहुत। भाई साहब एक भाई और है जो कि अपने बीच का है भाई, अपना बहुत पुराना क्लासमेट है। तो भाई ये बोला भाई मैं भी चलूंगा रील शूट करने, बोला चलो भाई कोई दिक्कत नहीं है, चलते हैं। बाकी बताना गाइस आप लोग को वॉइस और क्वालिटी क्या ही आ रही है भाई साहब। बाकी गाड़ी भगने में कोई प्रॉब्लम नहीं है गाइस, बस सिर्फ आवाज कर रही, वही चीज का थोड़ा सा मेरे को इशू है। इसलिए चलते हैं डायरेक्ट दिखाते हैं जो भी सीन रहेगा। रील शूट कर लिया जाएगा भाई, तो चलते हैं गाइस जो भी सीन होता है दिखाते हैं आप लोग को। भाई साहब चलना, फोन जेब में रखल बा यार। गाइस यहाँ से चलते हैं अंदर, चलो। इसका आवाज अभी खत्म बंद नहीं हुआ है, बट मेरे को रील शूट करना है, इसलिए मैं चल रहा हूँ। गाड़ी खुली से थोड़ी अपनी, चलते हैं। राम राम भाइयों। चलो चला जाए। नहीं जाने तो हेलमेट जाकर पहुंचाएगा फिर एक को। हाँ रोकेगा नहीं, नहीं है गेट वहाँ पे। आ जाएगा आ जाएगा, रुको रुको। तो गाइस आ चुके हैं अंदर, वाट लैब 50। सटा मत देना।
उठाने दो इसको, बिल्ली मारने दो, हम लोग सिर्फ रिकॉर्ड करेंगे, हम पता था ना बिल्ली मिलेगा देखने को बहुत। यार जियो से ये है अपना 2 साल पुराना वाला भाई बारा, आराम से यहाँ पे अच्छी खासी हमने बिल्ली बजाई है गाइस। ये वाला थोड़ा खाली स्पेस है, यहाँ पे रील शूट हो सकता है हम लोग का। भाई साहब, भाई साहब, कौन है ललित? हाँ ललित भैया, इस साइड डालो। तो गाइस यहाँ से रील शूट कर चुके हैं, निकलेंगे घर और चलते हैं। मैं यहाँ आरएस को छोड़ूंगा अब्दुल के पास, फिर लिख दूंगा। अरे भैया लो भैया ओम को। हो गया। भेज दे रहा, घर पहुंच गया। तो गाइस आरएस को खड़ा करते हैं और चलते हैं भाई, चलते हैं घर और इस ब्लॉग को एंड करते हैं। नेक्स्ट ब्लॉग को जो भी होता है दिखाते हैं हम लोग को सीन उन गए। चलते हैं गाइस, गाड़ी आधी खुली थी बट मैं ओला की अभी निकालने फिर करेंगे। चलो चलते हैं, दिखाते हैं जो भी सीन होगा फिर।